ये लो पकड़ो इसको। नहीं लैंड करवा रहा। पैराग्लाइडिंग आप कब तक कराते हो रात में? क्या बोल रहे हो? अभी कब तक कराते हो पैराग्लाइडिंग? शाम तक चलता है हमेशा, शाम तक। शाम तक कितना? हाँ 7 बजे तक चलता है। विंड बहुत तेज है ना। हाँ मैं क्या टाइटली पकड़ूं क्या? क्या बोल रहे हो? मैं टाइटली पकड़ूं क्या इसको? ठीक है ठीक है। यही लैंड करने वाले क्या? हाँ वो लैंड नहीं जा रहा है, वो लैंडिंग तो ये भी लैंड कर लेता है ना, कोई दिक्कत नहीं है। सेफ लैंड करेंगे, ये मेरी ज़मीन है, ठीक है। तो यहीं पे जो दिख रहा है ना लैंड, ये जो खेत है ये वाला? हाँ यहीं। हाँ इट्स लिफ्टेड, हो वाहो। क्या? थोड़ा आगे बैठ डालो जितना लटक सकते हो, ठीक है। आगे की तरफ? ये हवा और ऊपर लेके जा रही है। अब हुआ। लैंड करना पड़ेगा राइट, कोई दिक्कत नहीं इसको नहीं है, ठीक है। हाँ सेफली लैंड करवा दो मुझे, ऐसा लग रहा सेफ है। भी करेंगे, डोंट वरी। देखो ये खेत है मेरा, मैं यहाँ पे काफ़ी बार लैंड करता हूँ। राइट, ये जो दिख रहा है ना, ये जो खेत है ये कहीं। हेलो, बस ये करेंगे। वो लोग तो आगे भी जा रहे हैं। हाँ ग्लाइडर ब्रेक का पकना, ब्रेक का पकना जोड़े। हाँ। मजा आया। अब ये